तो गाइज़ अभी हम आप सबको फेबर कैस्टल का पेंसिल दिखाने वाले हों, तो चलिए आप सबको अच्छी तरह से ये पेंसिल कैसा है और क्या आप सबको ख़रीदना है क्या नहीं, तो चलिए इस वीडियो को पूरा देखिए। तो आप सबको पहले पैक खोल के दिखा देते हैं। अमेज़न ने काफ़ी अच्छी तरह से पैक किया है, तो देख सकते हो ये मेरा व्हील्स। तो इससे आपको खोल के दिखा देते हैं, काफ़ी अच्छे पैक किया है अमेज़न ने। तो आप सब चाहते हो तो इसे खरीद के देखना, तो पूरा वीडियो देखिए। तो अभी हम इसकी पेंसिल दिखा देते हैं। देखिए फेबर कैस्टल का 6 वेरिएंट में 6 पेंसिल है यहाँ पे, और इसकी जो क्वालिटी है आप सबको दिखा देते हैं। तो चलिए इसे खोलते हैं। तो ये मेड इन इंडोनेशिया है, तो का बाहर पेंसिल तो एक्चुअली लिखा हुआ है बाहर से बनता है। तो आप सब देख सकते हैं इसकी कैसे है। तो चलिए इसे हम दिखा देते हैं आप सबको। और इस पेंसिल का खास बात है आम पेंसिल से थोड़ा सा अच्छा है। तो इसकी प्राइस आपको 311 रुपीज़ पड़ेगा। तो इस प्राइस थोड़ा सा ज़्यादा हो सकते हैं आपको, पर मार्केट में तो इसको काफ़ी सस्ते में पेंसिल मिलते हैं। मार्केट पेंसिल से थोड़ा सा बेटर है। तो अगर आप महंगा पेंसिल आपका बजट 300 है तो ये पेंसिल ज़रूर ख़रीद सकते हो। तो ये पेंसिल काफ़ी अच्छा है। तो मैंने इसे एक स्केच भी किया है, तो आने वाले टाइम पे इससे और भी स्केच करने वाला हूँ। मेरे चैनल पे अगर आप बने रहेंगे तो ज़रूर देख पाएंगे। और अगर आप नया है तो ज़रूर सब्सक्राइब करिए, तभी तो आप सब नया तरह से वीडियो आप देख पाएंगे। तो आप सबको थोड़ा सा जल्दी सारी पेंसिल को टेस्ट करके दिखा देते हैं, तो आप सबको थोड़ा सा अंदाज़ा हो जाएगा। सारी की सारी पेंसिल, ये वाला एज भी देखिए किस तरह से। तो आप सब इस पेंसिल को देख सकते हैं। ये वाला हमने एज भी से किया, थोड़ा सा जूम करके दिखा देते हैं। तो एज भी काफ़ी हल्के होते हैं, एज भी काफ़ी हल्के कलर से। उसके बाद हम दिखा देते हैं बी कलर का बी पेंसिल। तो एज के बाद एज बी और एज दोनों पेंसिल अलग अलग दिया हुआ है। तो थोड़ा सा हल्का डार्क थोड़ा सा फ़र्क है, थोड़ा सा टू एच बी से भी हल्का कलर से 2H। और अब देखा जाए 2B काफ़ी हल्का है, ये 2H से भी थोड़ा सा डार्क है 2B। और 4B 2B से भी डार्क होगा, तो देख लीजिए ये थोड़ा सा डार्क है। अभी हम आप सबको दिखा देते हैं 6B, तो काफ़ी डार्क होगा, देख सकते हैं। तो अभी आप देख लिया। तो इसकी ब्लेंडिंग भी काफ़ी अच्छे तरह से हो जाते हैं, और इसमें आपको कोई शिकायत करने की ज़रूरत नहीं है। आप अगर 300 रुपीज़ में कोई अच्छा सा पेंसिल ख़रीदना चाहते हो तो ये वाला वैल्यू फॉर मनी है, तो आप ख़रीद सकते हो वैल्यू फॉर मनी। तो देख सकते हैं इसमें एक शार्पनर और रबर भी तो है, रूल को अच्छी तरह से छील पाओगे, मिटाने के लिए रबर भी दिया हुआ है, काफ़ी अच्छा क्वालिटी का है। तो अगर मेरे वीडियो अच्छे लगे तो ज़रूर लाइक करिएगा, दोस्तों को शेयर करेगा। तो और ऐसी कुछ इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल पे बने रहिए और सब्सक्राइब करिए। और मैंने हमेशा आप सबको कुछ नया सिखाने की कोशिश ज़रूर करेंगे। तो तब जब आप कुछ नया वीडियो नहीं बना लेते हैं, तब तक के लिए बी पॉजिटिव रहिए। गुड बाय।